ये लो, ये तुम्हारा हुआ। हम खानबू है ना, याद है ना तुम्हें? हमने एक दूसरे के लिए खानबू बनने का वादा किया था, और जब खानबू बनते हैं तो अपना सब कुछ दूसरे का हो जाता है। शुक्रिया, हर चीज के लिए तुम्हारा शुक्रिया। मरने से पहले अच्छा जिए हम। चिंता मत करो, सब ठीक ही होगा।